सर। हाँ, मैं ऋषभ बात कर रहा हूँ। हाँ सर, नमस्ते। नमस्ते। कैसी हैं आप? ठीक है सर। निकल गई टाइपिंग आपकी? हाँ सर, इंग्लिश में 45 थी और हिंदी में 37। अच्छा, इंग्लिश में 45, हिंदी में 37, तो स्पीड बहुत अच्छी आई। घर पे भी इतनी आती थी? सर घर पे इंग्लिश की इतनी आती थी, हिंदी थोड़ी कम आया करती थी, 32 34, लेकिन इंग्लिश में इतनी नहीं आती थी। अच्छा, हिंदी वहाँ पे बढ़ा दिया आपने? हाँ। अच्छा अच्छा, तो वहाँ डर वगैरह तो नहीं लगा ऐसा कुछ भी? सर थोड़ा तो नर्वस थे, लेकिन उतना नहीं लगा, क्योंकि मेरी टाइपिंग जैसे ही था सर वो। अच्छा अच्छा, मेरी टाइपिंग जैसा ही फॉर्मेट तो आ ही रहा है काफी दिनों से, तो मैंने बहुत दिन से रिव्यू नहीं ले रहा था, तो मैंने सोचा आपने मैसेज किया तो मैंने सोचा आज रिव्यू ले ही लेते हैं, वीडियो डाल ही देते हैं इसकी। तो आप सबसे पहले बता दो टॉपिक कौन सा आया था, क्योंकि सबको ज्यादा डाउट होता है टॉपिक को लेकर के। इंग्लिश में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो चाइना तिन्हाने है, उस पर नहीं था, उसी से मिलता जुलता था पूरा टॉपिक। और वर्ड थोड़े लंबी थे, और हिंदी में जो था वो द्वितीय विश्व युद्ध में भारत ने जो भाग लिया था, तो उसका एक बच्चे द्वारा बताया गया कि मैं भारत के दक्षिणी छोर में पैदा हुआ था, मेरे पिताजी की उतना अच्छा जीवन नहीं व्यतीत करते थे, उसको जोड़ते हुए द्वितीय विश्व युद्ध में जो भारत ने इंटर किया था उसी पर था। हिंदी का इसका मतलब पैराग्राफ थोड़े मॉडरेट लेवल के रहे होंगे जैसा टॉपिक है। इंग्लिश में तो टफ, थोड़ा मॉडरेट था, हिंदी में इजी था, ऑल्ट की का यूज था नहीं। अच्छा, कहीं पर ऑल्ट की का कोई यूज नहीं था, ना ही इंग्लिश ना हिंदी में? हाँ, कहीं नहीं था। दोनों में नहीं था। बाकी कीबोर्ड वगैरह तो अच्छे थे ही होंगे? कीबोर्ड तो अच्छे थे, काफी अच्छे थे। चेयर वगैरह भी ठीक थी? हाँ, चेयर भी अच्छे थे। चलिए, बहुत अच्छी बात है कि आपकी टाइपिंग निकल गई। बस ज्यादा मेन फॉर्मेट होता है, मेन फोकस होता है कि टॉपिक पता चल जाए, क्योंकि अब तो हर कोई टाइपिंग देख के आ रहा है, तो सिर्फ ये तो एक पता ही चल गया, ना ही आल्ट आ रहा है, बैक स्पेस काम कर ही रहा है, चेयर भी अच्छी है, कीबोर्ड भी अच्छा है, तो सिर्फ यहाँ पर फंसता है थोड़ा सा टॉपिक का, तो कि आपने बता दिया। और आपको मेनी कांग्रेचुलेशन हमारी तरफ से। कुछ हमारी वीडियो से आपको बेनिफिट हुआ? हाँ, बहुत मिला था, काफी कुछ मिला था आपके उससे। अच्छा अच्छा, तो एक्यूरेसी आपने मेंटेन रखी थी? मेरी 100%, जहाँ गलत हो रहा था वहाँ हम सही कर ले रहे थे। जिसने भी ऐसा किया, जिसने अपनी एक्यूरेसी एग्जामिनेशन हॉल में 100% रखा, उसकी टाइपिंग 100% निकल गई। और जिसने ये सोचा कि हम वर्ड को स्किप कर दें, आगे बढ़ जाएं, फिर हम और आसान वर्ड को टाइप कर लेंगे, कठिन वर्ड छोड़ दें, तो वो जो कठिन वर्ड आदमी छोड़ता है फिर वो काउंट नहीं होता और टाइम चला जाता है, फिर वो टाइपिंग नहीं निकाल पाता। तो ये काम बहुत अच्छा करते हैं आपकी, आपने किया कि आपने मिटा करके सही कर लिया, बहुत अच्छा किया। और फिर से मेरी तरफ से आपको कांग्रेचुलेशंस एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर। ओके, थैंक यू।